वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह। सत्कार जो गुरु सवारे हो, आज दी इस गुरमत क्लास विच आप सारयां नूं जी आया। हर शुक्रवार की तरह अज भी असी इन्हां नूं असी भट्टां दे सवैये दा सिरलेख आखदे हाँ। अज सवैये महले तीजे के उहदी संथ्या उचारण अर्थ बोध असी आप जी दे नाल विचार करने हन। ये विचारां ज्ञानी अमृतपाल सिंह जी जो लुधियाने इस वक्त लुधियाने हैं, वैसे उन्होंने नाल यूके भी नाल लगता है कि है बेसिकली लुधियाने तो ही वो साडे नाल सांझियां कर रहे हैं। नौ सोइयां दी विचार असी पहला कर चुके हैं, दसवें सोइए तो अज की विचार आरंभ होएगी। मैं बेनती कर रहा हाँ ज्ञानी अमृतपाल सिंह जी नूं कि अज संथ्या अर्थ बोध उचारण व्याकरण ਸਾਨੂੰ ਸਰਵਨ ਕਰਾਉਣ ਜੀ। ਗਿਆਨੀ ਅਮਰਪਾਲ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਸਤਿਕਾਰਯੋਗ ਸਿੱਖ ਮਿਸ਼ਨ ਕਾਲਜ ਦੇ ਚੇਅਰਮੈਨ ਸਾਹਿਬ, ਪ੍ਰਿੰਸੀਪਲ ਸਾਹਿਬ, ਪ੍ਰਿੰਸੀਪਲ ਹਰਜੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਅਤੇ ਸਾਰੇ ਹੀ ਗੁਰਮੁਖ ਪਿਆਰੇ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਸਤਿਕਾਰਯੋਗ ਸਰ ਐਮ ਪੀ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਸਰ ਰਾਜਾ ਸਿੰਘ, ਗਿਆਨੀ ਜਗੀਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਅਤੇ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਇਸ ਕਲਾਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਾਜ਼ਰ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਸਿੱਖ ਮਿਸ਼ਨੀ ਕਾਲਜ ਸਰਕਲ ਦੇ ਇਸ ਸਾਰੇ ਕਲਾਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਾਜ਼ਰ ਗੁਰਮੁਖ ਵਿਦਿਆਰਥੀਆਂ ਨੂੰ ਮੇਰੇ ਵੱਲੋਂ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਬਹੁਤ ਹੀ ਪਿਆਰ ਸਹਿਤ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਅੱਜ ਦੀ ਕਲਾਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਸਤਿਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਤੀਸਰੇ ਗੁਰਦੇਵ ਜੀ ਦੀ ਸਿਫਤ ਸਲਾਹ ਵਿੱਚ ਉਚਾਰੇ ਗਏ ਸਵਈਏ ਜਿਹੜੇ ਭੱਟ ਜਾਲਪ ਜੀ ਦੇ ਮੁਖਾਰਬਿੰਦ ਤੋਂ ਉਚਾਰਨ ਹਨ ਆਰੰਭ ਕਰਨ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਨੌ ਸਵਈਏ ਭੱਟ ਕਲਸਹਾਰ ਜੀ ਨੇ ਉਚਾਰੇ ਸਨ ਅਤੇ ਦਸਵਾਂ ਸਵਈਆ ਹੁਣ ਭੱਟ ਜਾਲਪ ਜੀ ਵੱਲੋਂ ਹੈ। ਇੱਥੇ ਮੈਂ ਇੱਕ ਗੱਲ ਦੱਸਦਿਆਂ ਕਿ ਮੈਂ ਹੁਣ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੱਸ ਰਹੇ ਸਨ ਲੁਧਿਆਣੇ ਤੋਂ, ਮੈਂ ਐਕਚੁਅਲੀ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਇੱਥੇ ਪੈਰਿਸ ਆਇਆ ਹੋਇਆ ਇਹ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਕਥਾ ਦੇ ਸਿਲਸਿਲੇ ਵਿੱਚ ਤੇ 3-4 ਵੀਕ ਤੱਕ ਮੈਂ ਫਿਰ ਵਾਪਸ ਚਲੇ ਜਾਣਾ ਹੈਗਾ। ਹਾਂਜੀ, ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਅੱਗੋਂ ਇਹ ਵਿਚਾਰ ਆਰੰਭ ਕਰਨ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਸਤਨਾਮ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀਓ, ਚਰਨ ਤਾਂ ਪਰਸਕਥ ਚਰਨ ਗੁਰ ਅਮਰ ਪਵਲ ਰਹਿ, ਹੱਥ ਤਾਂ ਪਰਸਕਥ ਹੱਥ ਲੱਗੇ ਗੁਰ ਅਮਰ ਪੈ, ਜੀਹ ਤਾਂ ਪਰ ਸਕਥ ਜੀਹ ਗੁਰ ਅਮਰ ਪਣਿਜੈ, ਨੈਣ ਤਾਂ ਪਰ ਸਕਥ ਨੈਣ ਗੁਰ ਅਮਰ ਤਿਖਿਜੈ, ਸਰਵਣ ਤਾਂ ਪਰ ਸਕਥ ਸਰਵਣ ਗੁਰ ਅਮਰ ਸੁਣਿਜੈ, ਸਕਥ ਸੋਹੀਓ ਜਿਤ ਹੀ ਵਸੈ, ਗੁਰ ਅਮਰਦਾਸ ਨਿਜ ਜਗਤ ਪਿਤ, ਸਕਥ ਸੋ ਸਿਰ ਜਾਲ ਪਣੈ, ਜੋ ਸਿਰ ਨਿਵੈ ਗੁਰ ਅਮਰ ਨਿਤ। ਸਤਿਕਾਰਯੋਗ ਭੱਟ ਜਾਲਪ ਜੀ ਦੇ ਪਾਵਨ ਮੁਹਾਰਬਿੰਦ ਤੋਂ ਉਚਾਰਨ, ਸਾਹਿਬ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਸਾਹਿਬ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਦੀ ਸਿਫਤ ਸਲਾਹ ਵਿੱਚ ਉਚਾਰਨ, ਦਸਵੀਂ ਸਵਈਏ ਦੀ ਆਰੰਭਤਾ ਹੈ। ਚਰਨ ਤਾਂ ਪਰ ਸਕਥ, ਇੱਥੇ ਚਰਨ ਦੇ ਰਾਣੇ ਨੂੰ ਔਂਕੜ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਭਾਵ ਬਹੁਤੇ ਚਰਨਾਂ ਦੀ ਗੱਲ, ਭਾਵ ਦੋ ਚਰਨਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਦੋ ਚਰਨ ਬਹੁਵਚਨ ਰੂਪ ਚ ਆ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਇਸ ਕਰਕੇ ਨਾਣਾ ਔਂਕੜ ਤੋਂ ਰਹਿਤ ਹੈ। ਪਰ ਮੈਨੇ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਭਲੀ ਪ੍ਰਕਾਰ ਸਕਿਅਤ, ਹੁਣ ਇੱਥੇ ਸਕਿਅਤ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਬਹੁਵਚਨ ਹੋਣ ਕਰਕੇ ਇਹਦਾ ਥੱਥਾ ਮੁਕਤਾ ਆ ਗਿਆ, ਸਕਾਰਥੇ ਸਫਲੇ ਹਨ। ਚਰਨ ਤਾਂ ਪਰ ਸਕਿਅਤ, ਭਾਵ ਚਰਨ ਉਹੀ ਸਕਾਰਥੇ ਹਨ। ਕਿਹੜੇ ਚਰਨ? ਚਰਨ ਗੁਰ ਅਮਲ ਪਵਲ ਰਹਿ, ਗੁਰ ਅਮਰ ਦੇ ਅਮਰ ਦੇ ਰਾਰੇ ਨੂੰ ਔਂਕੜ ਨਹੀਂ ਆਈ, ਅੱਗੇ ਲੁਪਤ ਸੰਬੰਧਕ ਆ ਗਿਆ ਦੇ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਵਿਸ਼ੇਸ਼ਣ ਗੁਰ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਔਂਕੜ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਆ ਗਿਆ ਗੁਰ। ਚਰਨ ਗੁਰ ਅਮਲ ਅਮਰ ਪਵਲ ਰਹਿ, ਪਵਲ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਇੱਥੇ ਇਹਦਾ ਅਰਥ ਬਣ ਗਿਆ ਰਸਤਾ ਰਾਹ, ਤੇ ਰਹਿ ਰਹਿ ਦਾ ਭਾਵ ਹੈ, ਇੱਕ ਸੈਕਿੰਡ ਲਈ ਹੋਲਡ ਕਰਨਾ ਜੀ,
हाँ जी, इथे जो असि पढ़ते हैगे हाँ पवल मैंने राह विच लल्ले नूं सियारी आ गई राह विच रै मैंने रफ्तार चाल ओही चरण सकारथे ने सफल हन जिहड़े चरण गुरु अमरदास पातशाह जी दे राह ते तुरदे हन। गुरु अमरदास साहब जी दे शब्द की लगन करके अमर दे रारे नूं औंकड़ हट गई, गुर ओहदे विशेषण दे रारे नूं औंकड़ हट गई। पवल दे लल्ले नूं सियारी आ गई राह विच रै जिहड़े गुरु अमरदास पातशाह दे रस्ते ते तुरदे हन। हथ तां पर सकिथ हथ लगै गुर अमर पै, इत्थे हथ दे भी थत्थे नूं औंकड़ नहीं है भाव बहुते हथां दा इत्थे जिक्र चल रहा है। ता पर सकिथ तां चंगी तरह सकारथे हन, इत्थे भी सकिथ बहुवचन आ गया, हथ लगै हथ क्योंकि बहुते ने इस करके ओहदी जिहड़ी क्रिया हैगी आ लगै हाहे नूं सियारी दे नाल आ गई भाव लगदे हन। गुर अमर इत्थे फिर अमर दे रारे नूं औंकड़ नहीं है, गुर दे रारे नूं औंकड़ नहीं है, अमर दे नाल संबंधक आ गया दे अते गुर दा विशेषण होण करके अमर दा ओह वी औंकड़ तों रहत आ गया। पै पै मैंने चरण, इत्थे पै वी बहुवचन है दो चरण, इस करके ओही हथ सफले हन जिहड़े हथ गुरु अमरदास साहिब जी दे चरणां नूं लगदे हन। इत्थे भगत जी ने भट जी ने भट जालप जी ने गुरु अमरदास पातशाह जी की महानता का जिक्र किया है कि इस धरती से उही मनुख सफल है जिहड़ा मनुख सचमुच गुरु अमरदास पातशाह जी नाल जुड़िया है, जिहदे चरण सतगुरु पातशाह के दसे रस्ते ते तुरदे हन। हुण रस्ता किहड़ा है गुरु अमरदास साहिब जी का? ज्ञान, आ जिहड़े ज्ञान ते चलदे हन, ज्ञान ते चलन वाले मानो इस दुनिया ते आए हुए सफल ने, उन्हां दे चरण सफल ने जिहड़े ज्ञान दे रस्ते ते तुरदे ने। हुण इत्थे ज्ञान दे रस्ते ते चलन वाले चरण जिहड़े ने ते ज्ञान दे रस्ते ते गुरु अमरदास पातशाह नूं छूण वाले जिहड़े हथ ने, इह बाहरी फिजिकली नहीं हन इत्थे, क्योंकि गुरु अमरदास पातशाह जी अज शरीरक रूप च साडे सामने नहीं हन, पर ज्ञान रूप च धन गुरु ग्रंथ साहिब दी बाणी दे रूप साडे सामने हन। ते गुरु अमरदास पातशाह नूं छूण दा भाव शब्द नूं छूह लेना, शब्द नूं अपने हिरदे विच वसा लेना। अगे इस सवैये विच होर भी गल स्पष्ट हो जाएगी। जीह ता पर सकिथ जीह गुर अमर पणिजै, नैण ता पर सकिथ नैण गुर अमर पिखिजै। जीह जीह दा भाव जीव, ए स्त्रीलिंग शब्द होण करके हाहे नौकड़ नहीं आई। जीह ता पर सकिथ जीव ता सकारथी है, सकिथ भी जिहड़ा है स्त्रीलिंग होण करके सकिथ भी थथे दी औंकड़ तों बिना आ गया, क्योंकि जीव सकारथी दे इत्थे गल चल रही है। जीह गुर अमर पणिजै, जिहड़ी जीव गुर अमरदास पातशाह उचारदी है, गुर अमरदास नूं जपदी है, सलाउंदी है, नैण ता पर सकिथ नैण भी बहुते ने नाणे नूं औंकड़ तों बिना इह शब्द आ गया। सकिथ मैंने सकारथे हन, इह दो अखां भी उदों ही सफल हन नैण गुर अमर पखिजै, जिहड़ियां अखां गुरु अमरदास पातशाह दे दर्शन करदियां हन, गुरु अमरदास पातशाह दे दीदार करदियां हन। हुण गुरु दा दर्शन की है, गुरु दी सिफत की है, दर्शन दी असीं पिछे विचार कर चुके हैगे हां, आखरी तुक विच जाके मैं सारी विचार दसांगा। श्रवण ता पर सकिथ श्रवण गुर अमर सुणिजै, श्रवण मैंने कन, ये भी क्योंकि दो होण करके नाणा औंकड़ तों बिना आ गया। सकिथ जिहड़ा है सकारथे सफले बहुवचन होण करके थथा औंकड़ तों बिना आ गया। श्रवण इत्थे श्रवण दे नाणे नूं हुण सियारी आ गई, अगे कारकी अर्थ बन जाएगा इहदा कन्ना नाल, कन्ना नाल ओ कन सफले हन जिन्हां कन्ना नाल की हुंदा है गुरु अमर सुणिजै, अमर दे रारे नूं औंकड़ गुरु अमरदास साहिब जी दा जिक्र है, ते गुर दे रारे नूं औंकड़ जिहड़ी हैगी है इहदा भाव सतगुरु गुरु अमरदास पातशाह जी दा इत्थे जिक्र चल रहा हैगा, उहनां दी इह विशेषण उहनां दा चल रहा इत्थे। हां जी, जिहड़े कन गुरु अमरदास साहिब जी दी शोभा सुणदे हन, भाव जिहड़े गुरु अमरदास साहिब सुणदे हन, उह कन जिहड़े सफले हन।
ਸਕਿਥ ਸੋਹੀਓ ਜਿਤ ਹੀ ਬਸੈ ਗੁਣ ਅਮਰਦਾਸ ਨਿਜ ਜਗਤ ਪਿਤ ਸਕਿਥ ਸੋ ਸਿਰ ਜਾਲ ਬਣੈ ਜੋ ਸਿਰ ਨਿਮੈ ਗੁਰ ਅਮਰ ਨਿਤ ਸਕਿਥ ਸੋਹੀਓ ਹੀਓ ਮੈਨੇ ਹਿਰਦਾ ਹੁਣ ਇੱਥੇ ਸਕਿਥ ਤੇ ਥੱਥੇ ਨੂੰ ਔਂਕੜ ਆ ਗਈ ਕਿਉਂਕਿ ਹਿਰਦਾ ਇੱਕ ਵਚਨ ਪੁਲਿੰਗ ਹੈ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਇੱਕੋ ਹੀ ਹਿਰਦਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਤੇ ਇੱਕ ਹਿਰਦਾ ਊੜੇ ਨੂੰ ਵੀ ਔਂਕੜ ਹੈ ਇਸ ਕਰਕੇ ਹੀ ਉਹਦੇ ਊੜੇ ਨੂੰ ਔਂਕੜ ਮੈਨੇ ਇੱਕ ਹਿਰਦੇ ਦੀ ਇੱਥੇ ਗੱਲ ਹੈ ਗੁਰਬਾਣੀ ਵਿਆਕਰਨ ਦੇ ਨਿਯਮਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਦੱਸ ਦਿਆਂ ਕਿ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਨਾਂ ਐਸੇ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਆਖਰੀ ਅੱਖਰ ਊੜੇ ਨੂੰ ਔਂਕੜ ਨਾਲ ਆ ਜਾਣ ਤੇ ਉਹ ਇੱਕ ਵਚਨ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਤੇ ਜੇ ਊੜੇ ਨੂੰ ਔਂਕੜ ਦੀ ਥਾਂ ਤੇ ਵਾਵਾ ਜਾਂ ਐੜਾ ਮੁਕਤਾ ਲੱਗ ਜਾਏ ਤੇ ਉਹ ਬਹੁਵਚਨ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਨਾਓ ਸੱਚਾ ਸਾਹਿਬ ਸੱਚਾ ਨਾਓ ਜਾਂ ਸਾਚਾ ਸਾਹਿਬ ਸਾਚ ਨਾਓ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਨਾਓ ਊੜੇ ਨੂੰ ਔਂਕੜ ਇੱਕ ਨਾਮ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ ਪਰ ਜੇ ਬਹੁਤੇ ਹੋਣ ਫਿਰ ਅਸੰਖ ਨਾਮ ਫਿਰ ਉਹ ਨਾਮ ਬਣ ਜਾਏਗਾ ਕੇਵਲ ਊਚਾ ਅਸੀਂ ਜਦੋਂ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹਾਂ ਥਾਂ ਥੱਥੇ ਨੂੰ ਕੰਨਾ ਊੜੇ ਨੂੰ ਔਂਕੜ ਇੱਕ ਥਾਂ ਪਰ ਜਦੋਂ ਬਹੁਤੀਆਂ ਥਾਵਾਂ ਹੁਣ ਬਣ ਜਾਂਦਾ ਥਾਂ ਜਿਵੇਂ ਅਸੰਖ ਨਾਮ ਅਸੰਖ ਥਾਂ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਪਾਉ ਊੜੇ ਨੂੰ ਔਂਕੜ ਨਾਲ ਇੱਕ ਪੈਰ ਪਾਮ ਬਹੁਤੇ ਪੈਰ ਹੁਣ ਹੀਓ ਹੀਓ ਸ਼ਬਦ ਇੱਕ ਵਚਨ ਪੁਲਿੰਗ ਦਾ ਲਿਖਾਇਕ ਹੈਗਾ ਭਾਵ ਇੱਕ ਹਿਰਦਾ ਤੇ ਉਹ ਸਕਾਰਥਾ ਹੈ ਇਸ ਕਰਕੇ ਥੱਥੇ ਨੂੰ ਇੱਥੇ ਔਂਕੜ ਆ ਗਈ ਤੇ ਸੂ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਉਹ ਵੀ ਇੱਕ ਵਚਨ ਦੇ ਨਾਲ ਸੰਬੰਧਿਤ ਹੈਗਾ ਸਕਿਥ ਸੋ ਹੀਓ ਭਾਵ ਉਹ ਹਿਰਦਾ ਸਕਾਰਥਾ ਹੈ ਸੋ ਸੋ ਸੋਈ ਇੱਕ ਵਚਨ ਵਾਸਤੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਸੇ ਸੇਈ ਬਹੁ ਵਚਨ ਵਾਸਤੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਸਾ ਇੱਕ ਵਚਨ ਵਾਸਤੇ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਇਹ ਸ਼ਬਦ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਹਰ ਗੁਰਸਿੱਖ ਨੂੰ ਯਾਦ ਕਰ ਲੈਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਨੇ ਕਿਉਂਕਿ ਗੁਰਬਾਣੀ ਦੀ ਇਹ ਭਾਸ਼ਾ ਹੈ ਇਸ ਕਰਕੇ ਜੇ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਭਾਸ਼ਾ ਸਿੱਖਣੀ ਤੇ ਡਿਕਸ਼ਨਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਸ਼ਬਦ ਸਾਨੂੰ ਯਾਦ ਕਰ ਲੈਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਨੇ ਸੋ ਸੋਈ ਸੂ ਸਾ ਇੱਕ ਵਚਨ ਵਾਸਤੇ ਨੇ ਸੇ ਸੇਈ ਇਹ ਬਹੁ ਵਚਨ ਵਾਸਤੇ ਨੇ ਜਿੱਤ ਹੀ ਬਸੈ ਜਿੱਤ ਤਿੱਤ ਇੱਤ ਕਿੱਤ ਉੱਤ ਇਹ ਸ਼ਬਦ ਹਮੇਸ਼ਾ ਹੀ ਤੱਤੇ ਨੂੰ ਔਂਕੜ ਨਾਲ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਸਿਰਫ ਇੱਕੋ ਕਾਰਨ ਹੁੰਦਾ ਜਦੋਂ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਔਂਕੜ ਹਟਦੀ ਹੈ ਉਹ ਕਾਰਨ ਹੈ ਜਦੋਂ ਅਵਿਆ ਹੀ ਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਜਿੱਤ ਹੀ ਤਿੱਤ ਹੀ ਕਿੱਤ ਹੀ ਉਦੋਂ ਤੇ ਦੂਸਰਾ ਇੱਤ ਉੱਤ ਜਦੋਂ ਹਲਤ ਪਲਤ ਲੋਕ ਪ੍ਰਲੋਕ ਵਾਸਤੇ ਆਵੇ ਉਦੋਂ ਇੱਤ ਉੱਤ ਦੇ ਨਾਲ ਵੀ ਔਂਕੜ ਹਟ ਜਾਂਦੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਖੈਰ ਜਿੱਤ ਹੀ ਬਸੈ ਇੱਥੇ ਹੀ ਐੜਾ ਲੱਗਿਆ ਹੋਇਆ ਹੁਣ ਇੱਥੇ ਬਹੁਤੇ ਹਿਰਦੇ ਬਣ ਗਏ ਇਸ ਕਰਕੇ ਇਸ ਗੱਲ ਨੂੰ ਹੁਣ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਸਮਝ ਲਿਓ ਜਿਹੜੀਆਂ ਹੱਥ ਲਿਖਤ ਬੀੜਾਂ ਹੈਗੀਆਂ ਨੇ ਪ੍ਰਮਾਣਿਕ ਸਿੱਖ ਪੰਥ ਕੋਲ ਸਾਂਭੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਬੀੜਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਹੈ ਲਫ਼ਜ਼ ਹੈ ਹੀ ਹੈ ਭਾਵ ਹਿਰਦੇ ਵਿੱਚ ਤੇ ਜੇਕਰ ਇਕੱਲਾ ਹੀ ਪਾਣਾ ਹੁੰਦਾ ਹਿਰਦੇ ਵਿੱਚ ਫਿਰ ਇੱਥੇ ਈੜੀ ਨੂੰ ਸਿਆਰੀ ਆਉਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਸੀ ਜੇ ਇਕੱਲਾ ਐੜਾ ਨਹੀਂ ਸੀ ਹੋ ਸਕਦਾ ਫਿਰ ਹੀ ਵਿੱਚ ਹਿਰਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋਣ ਵਾਸਤੇ ਵਿੱਚ ਸੰਬੰਧਕੀ ਲੱਗਣ ਵਾਸਤੇ ਸਿਆਰੀ ਲੱਗਦੀ ਹੈ ਤੇ ਸਿਆਰੀ ਜਿਹੜੀ ਐੜੇ ਨੂੰ ਲੱਗ ਨਹੀਂ ਸਕਦੀ ਉਹ ਫਿਰ ਈੜੀ ਨੂੰ ਲੱਗੇਗੀ ਉਦਾਹਰਨ ਦੇ ਤੌਰ ਤੇ ਜੀਓ ਇੱਕ ਜੀਵ ਜੱਜੇ ਬਿਆਰੀ ਊੜੇ ਨੂੰ ਔਂਕੜ ਜੀਓ ਹੁਣ ਜੀ ਵਿੱਚ ਕਹਿਣਾ ਜਦੋਂ ਜੀਓ ਮੇਰਾ ਹਿਰਦਾ ਵੈ ਪਰ ਜੀ ਵਿੱਚ ਮੇਰੇ ਜਿੰਦ ਵਿੱਚ ਮੇਰੇ ਹਿਰਦੇ ਵਿੱਚ ਜਦੋਂ ਜੀ ਵਿੱਚ ਗੱਲ ਆਏਗੀ ਉਦੋਂ ਜੱਜੇ ਬਿਆਰੀ ਤੇ ਆਖਰ ਇੱਕ ਨੂੰ ਸਿਆਰੀ ਆਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਐੜੇ ਨੂੰ ਕਿਉਂਕਿ ਸਿਆਰੀ ਲੱਗਦੀ ਨਹੀਂ ਸਿਆਰੀ ਲੱਗਦੀ ਹੈ ਈੜੀ ਨੂੰ ਫਿਰ ਆ ਜਾਂਦਾ ਜੀ ਜਿਵੇਂ ਜੋ ਜੀ ਹੋਏ ਸੋ ਉਗਵੈ ਜੀ ਵਿੱਚ ਜਿੰਦ ਵਿੱਚ ਹਿਰਦੇ ਵਿੱਚ ਉੱਥੇ ਜੱਜੇ ਬਿਹਾਰੀ ਤੇ ਈੜੀ ਨੂੰ ਸਿਆਰੀ ਆ ਜਾਏਗੀ ਕਿਉਂਕਿ ਸਿਆਰੀ ਨੇ ਕਰਕੇ ਅਰਥ ਦੇਣੇ ਨੇ ਜੀ ਉਹਦੇ ਤੇ ਕਰਕੇ ਅਰਥ ਦੇਣ ਵਾਸਤੇ ਐੜੇ ਨੂੰ ਤੇ ਸਿਆਰੀ ਲੱਗ ਨਹੀਂ ਸਕਦੀ ਇਸ ਕਰਕੇ ਈੜੀ ਨੂੰ ਸਿਆਰੀ ਲਗਾ ਦਿੱਤੀ ਇੱਦਾਂ ਹੀ ਜਿੱਥੇ ਸਿਆਰੀ ਨਾਲ ਹੁੰਦਾ ਫਿਰ ਈੜੇ ਨੂੰ ਸਿਆਰੀ ਆਣੀ ਸੀ ਪਰ ਹੱਥ ਲਿਖਤ ਪ੍ਰਮਾਣਿਕ ਬੀੜਾਂ ਵਿੱਚ ਸ਼ਬਦ ਪਾਠ ਹੀ ਹੈਗਾ ਹੀ ਹੈ ਮੈਨੇ ਹਿਰਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਬਿਲਕੁਲ ਠੀਕ ਹੈਗਾ ਉਸ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਵਿਆਕਰਨਕ ਨਿਯਮ ਮੁਤਾਬਕ ਉਹ ਠੀਕ ਹੈਗਾ ਤੇ ਜਿਹਨਾਂ ਨੇ ਟਾਈਪਿੰਗ ਕੀਤੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹ ਉਕਾਈ ਇੱਥੇ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਜਿੱਤ ਹੀ ਬਸੈ ਇੱਥੇ ਬਹੁਤੇ ਹਿਰਦਿਆਂ ਦੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਹੈ ਹਿਰਦੇ ਵਿੱਚ ਭਾਵ ਉਹ ਹਿਰਦਾ ਸਕਾਰਥਾ ਹੈ ਜਿਸ ਹਿਰਦੇ ਵਿੱਚ ਬਸੈ ਮੈਨੇ ਵਸਦਾ ਹੈ ਕੌਣ ਗੁਰ ਅਮਰਦਾਸ ਨਿਜ ਜਗਤ ਪਿਤ
ਇੱਥੇ ਅਮਰਦਾਸ ਦੇ ਰਾਰੇ ਨੂੰ ਔਂਕੜ ਲੱਗੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਭਾਵ ਇੱਥੇ ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਹੈਗਾ। ਪਰ ਇੱਥੇ ਗੁਰ ਦੇ ਰਾਰੇ ਦੀ ਔਂਕੜ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਆ ਰਹੀ। ਨਿੱਜ ਜਗਤ ਪਿਤ, ਨਿੱਜ ਮੈਨੇ ਆਪਣਾ, ਜਗਤ ਦੇ ਤੱਤੇ ਨੂੰ ਤਾਂ ਔਂਕੜ ਨਹੀਂ ਆਈ, ਜਗਤ ਦਾ ਪਿਤ ਮੈਨੇ ਪਿਤਾ, ਭਾਵ ਉਹ ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜਿਹੜੇ ਜਗਤ ਦੇ ਪਿਤਾ ਹਨ, ਉਹ ਪਿਆਰੇ ਸਤਿਗੁਰੂ ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਉਹੀ ਹਿਰਦੇ ਵਿੱਚ ਵਸਦੇ ਹਨ ਜਿਹੜਾ ਹਿਰਦਾ ਸਕਾਰਤਾ ਹੈ, ਉਹੀ ਹਿਰਦਾ ਸਫਲ ਹੈ ਜਿਸ ਹਿਰਦੇ ਵਿੱਚ ਜਗਤ ਦਾ ਪਿਤਾ ਪਿਆਰਾ ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਵਸਦੇ ਹਨ। ਸਕਿਥ ਸੋ ਸਿਰ ਜਾਲਪ ਬਣੇ, ਇੱਥੇ ਸਿਰ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਰਾਰੇ ਨੂੰ ਔਂਕੜ ਨਾਲ ਆ ਗਿਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਇੱਕ ਸਿਰ ਹੈ, ਹਰ ਇੱਕ ਦਾ ਸਿਰ ਤੇ ਇੱਕ ਹੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਇੱਕ ਵਚਨ ਪਲਿੰਗ ਹੋਣ ਕਰਕੇ ਰਾਰੇ ਨੂੰ ਔਂਕੜ ਆ ਗਈ। ਤੇ ਜੇ ਸਿਰ ਦੇ ਰਾਰੇ ਨੂੰ ਔਂਕੜ ਆ ਗਈ ਤੇ ਉਹਦਾ ਸੂ ਵੀ ਸਸੀ ਨੂੰ ਔਂਕੜ ਨਾਲ ਇੱਕ ਵਚਨੀ ਆ ਗਿਆ। ਸਕਿਥ ਸਕਾਰਥਾ ਉਹ ਵੀ ਥੱਥੇ ਨੂੰ ਔਂਕੜ ਦੇ ਨਾਲ ਆ ਗਿਆ। ਸਕਿਥ ਸੋ ਸਿਰ, ਉਹ ਸਿਰ ਸਕਾਰਥਾ ਹੈ, ਜਾਲਪ ਭਣੇ, ਇੱਥੇ ਜਾਲਪ ਤੇ ਬੱਪੇ ਨੂੰ ਔਂਕੜ ਪਾਓ, ਪੱਟ ਜਾਲਪ ਭਣੇ ਮੈਨੇ ਆਖਦਾ ਹੈ, ਜਾਲਪ ਕਵੀ ਇਹ ਗੱਲ ਆਖਦਾ ਹੈ, ਭਣੇ ਇੱਕ ਵਚਨੀ ਕਿਰਿਆ ਹੈਗੀ ਹੈ, ਭਾਵ ਆਖਦਾ ਹੈ। ਜੋ ਸਿਰ ਨਿਵੇਂ ਗੁਰ ਅਮਰ ਨਿਤ, ਅਮਰ ਦੇ ਰਾਰੇ ਨੂੰ ਔਂਕੜ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਆਈ, ਅੱਗੇ ਦੇ ਸੰਬੰਧਕ ਹੀ ਆ ਗਿਆ, ਲੁਪਤ ਸੰਬੰਧਕ ਦੇ, ਅੱਗੋ ਗੁਰ ਦੇ ਰਾਰੇ ਨੂੰ ਤਾਂ ਹੀ ਔਂਕੜ ਨਹੀਂ ਆਈ, ਗੁਰ ਅਮਰਦਾਸ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਦੇ। ਜੋ ਸਿਰ ਨਿਵੇਂ, ਜਿਹੜਾ ਸਿਰ ਗੁਰ ਅਮਰਦਾਸ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਦੇ ਅੱਗੇ ਨਿਮਦਾ ਹੈ, ਨਿਵੇਂ ਮੈਨੇ ਨਿਮਦਾ ਹੈ, ਨਿਤ ਮੈਨੇ ਹਰ ਰੋਜ਼, ਜਿਹੜਾ ਸਦਾ ਹੀ, ਇੱਥੇ ਨਿਤ ਦਾ ਮਤਲਬ ਸਦਾ ਹਮੇਸ਼ਾ, ਤੇ ਇਸੇ ਕਰਕੇ ਸਿਰ ਇੱਕ ਹੈ ਤੇ ਨਿਵੇਂ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਇੱਕ ਵਚਨੀ ਕਿਰਿਆ ਦੇ ਨਾਲ ਆ ਗਿਆ। ਹੁਣ ਇੱਥੇ ਇੱਕ ਗੱਲ ਨੋਟ ਕਰ ਲਿਓ, ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਨੂੰ ਛੋਣ ਵਾਲਾ ਹੱਥ, ਛੋਣ ਵਾਲੇ ਹੱਥ ਸਫਲ ਨੇ, ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਦੇ ਰਸਤੇ ਤੇ ਚੱਲਣ ਵਾਲੇ ਪੈਰ ਉਹ ਸਫਲ ਨੇ, ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਦੀ ਸਿਫਤ ਕਰਨ ਵਾਲੀ ਜੀਭ ਸਫਲ ਹੈ, ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਦੇ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਅੱਖਾਂ ਨੈਣ ਉਹ ਸਫਲ ਹਨ, ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਨੂੰ ਸੁਣਨ ਵਾਲੇ ਕੰਨ ਉਹ ਸਫਲ ਹਨ, ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਦੇ ਅੱਗੇ ਭੇਟਾ ਹੋਣ ਵਾਲਾ ਹਿਰਦਾ ਸਫਲ ਹੈ, ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਅੱਗੇ ਝੁਕਣ ਵਾਲਾ ਸਿਰ ਸਫਲ ਹੈ। ਹੁਣ ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਸਰੀਰਕ ਜਾਮੇ ਚ ਸਾਡੇ ਪਾਸ ਇਸ ਸਮੇਂ ਨਹੀਂ ਹਨ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਹੱਥ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਛੋਹ ਸਕਣ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਚਰਨਾਂ ਨੂੰ ਛੋਹ ਸਕਣ। ਫਿਰ ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਉਹ ਸਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਨਹੀਂ ਹਨ ਜਿਹਦੇ ਅੱਗੇ ਮੈਂ ਆਪਣਾ ਸਿਰ ਝੁਕਾ ਸਕਾਂ। ਹਾਂ, ਇੱਥੇ ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਪਾਤਸ਼ਾਹ, ਗਿਆਨ ਰੂਪ ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਪਾਤਸ਼ਾਹ, ਤੁਸੀਂ ਗਿਆਨ ਸਵਰੂਪ ਹੋ, ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਡੇ ਪਾਏ ਪੂਰਨਿਆਂ ਤੇ ਚੱਲ ਪੈਂਦਾ ਹੈ, ਉਹਦੇ ਪੈਰ ਸਫਲ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਤੇ ਚੱਲਣ ਦਾ ਮਤਲਬ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਬਾਹਰੋਂ ਪੈਰਾਂ ਨਾਲ ਤੁਰਨਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦੇਵੇ, ਚੱਲਣ ਦਾ ਭਾਵ ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਦੇ ਦੱਸੇ ਹੁਕਮਾਂ ਦੇ ਉੱਪਰ ਚੱਲੇ। ਆਹ ਹੈ ਪੈਰ, ਭੈ ਕੇ ਚਰਨ ਕਰ ਭਾਵ ਕੇ, ਚਰਨ ਕਿਹੜੇ ਨੇ? ਗੁਰਬਾਣੀ ਨੇ ਬੜਾ ਸਪਸ਼ਟ ਕਰ ਦਿੱਤਾ, ਭੈ ਕੇ ਚਰਨ, ਭੈ ਮੈਨੇ ਅਦਬ ਵਾਲੇ ਚਰਨ, ਉਹ ਚਰਨ ਜਿਹੜੇ ਅਦਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਰਦੇ ਹੋਣ, ਭਾਵ ਅਦਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਜਾਣਾ ਚਰਨ ਨੇ। ਚਰਨ ਕਿਹੜੇ ਹੋਣ? ਭੈ ਕੇ ਅਦਬ ਦੇ, ਭਾਵ ਜਿਹੜੇ ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਦੇ ਅਦਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਸਮਝ ਲਓ ਉਹ ਚਰਨ ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਦੇ ਰਸਤੇ ਤੇ ਤੁਰ ਪੈਂਦੇ ਨੇ। ਕਰ ਭਾਵ ਕੇ, ਹੱਥ ਕਿਹੜੇ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਨੂੰ ਛੋਹ ਲੈਣ? ਹੁਣ ਸਰੀਰਕ ਰੂਪ ਚ ਸਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਨਹੀਂ ਹਨ, ਪਰ ਕਰ ਭਾਵ ਕੇ, ਕਰ ਮੈਨੇ ਹੱਥ, ਭਾਵ ਮੈਨੇ ਪਿਆਰ, ਪ੍ਰੇਮ ਦੇ ਹੱਥ। ਜਦੋਂ ਕੋਈ ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਨੂੰ ਪ੍ਰੇਮ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਉਹ ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਦੇ ਚਰਨਾਂ ਨੂੰ ਛੋਹ ਲੈਂਦਾ ਹੈ। ਇਹ ਹੈ ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਦੇ ਚਰਨਾਂ ਛੋਹ ਲੈਣਾ, ਭਾਵ ਜਿਹੜਾ ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਨਾਲ ਪ੍ਰੇਮ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਦੇ ਗਿਆਨ ਨੂੰ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਚ ਧਾਰਦਾ ਹੈ, ਉਹ ਗੁਰੂ ਨੂੰ ਛੋਹ ਲੈਂਦਾ ਹੈ। ਦੇਖੋ ਸਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਭਾਈ ਗੋਇੰਦਾ ਜੀ ਦੀ ਸਾਖੀ ਪ੍ਰਤੀਕਾਤਮਕ ਰੂਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈ, ਸਿੰਬੋਲਿਕ ਰੂਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈ ਕਿ ਕਾਬਲ ਦੀ ਧਰਤੀ ਤੇ ਭਾਈ ਗੋਇੰਦਾ ਬੈਠਾ, ਉਹ ਜਪਜੀ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਪਾਠ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਪਰ ਗੁਰੂ ਹਰਿ ਸਾਹਿਬ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਦੇ ਚਰਨ ਘੁੱਟ ਕੇ ਫੜੀ ਬੈਠਾ। ਤੇ ਗੁਰੂ ਹਰਿ ਸਾਹਿਬ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਨੇ ਗੱਲ ਸਮਝਾਈ ਕਿ ਜਿਹਨੇ ਗੁਰੂ ਦੇ ਚਰਨ ਫੜਨੇ ਨੇ, ਬਾਹਰੋਂ ਫਿਜ਼ੀਕਲੀ ਨਹੀਂ, ਗੁਰੂ ਦੇ ਚਰਨ ਫੜਨੇ ਨੇ, ਉਹਨੂੰ ਗੁਰਬਾਣੀ ਘੁੱਟ ਕੇ ਫੜਨੀ ਪਏਗੀ। ਜਿਹੜਾ ਗੁਰਬਾਣੀ ਨੂੰ ਘੁੱਟ ਕੇ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਫੜ ਲਏਗਾ, ਉਹ ਗੁਰੂ ਦੇ ਚਰਨ ਘੁੱਟ ਕੇ ਫੜ ਲਏਗਾ। ਜਿਹਦੇ ਕੋਲ ਪ੍ਰੇਮ ਦੇ ਹੱਥ ਨੇ, ਉਹ ਗੁਰੂ ਦੇ ਚਰਨਾਂ ਨੂੰ ਫੜ ਹੀ ਲੈਂਦਾ ਹੈ। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਿਹਦੇ ਕੋਲ ਕੰਨ ਹਨ, ਭੈ ਕੇ ਚਰਨ ਕਰ ਭਾਵ ਕੇ ਲੋਇਣ ਸੁਰਤ ਕਰੇ, ਅੱਖਾਂ ਕਿਹੜੀਆਂ ਹੋਣ? ਸੁਰਤੀ ਦੀਆਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਬਾਹਰਲੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਤੇ ਦੁਨੀਆਂ ਦੇਖਦੀਆਂ ਨੇ। ਲੋਇਣ ਲੋਈ ਡਿੱਠ,
प्यास ना बुझा मूखणी, ये अखां लुकाई देखदियां ने, पर लुकाई दुनिया नूं देखण नाल अखां नूं रज नहीं आउंदा। ओ किहड़े नेत्र ने लोयण सुरत करे, सुरती दे अपनी सोच मंडल दे विच, अपनी सुरत विच, अपनी सोच विच गुरु अमरदास पातशाह दे ज्ञान नूं जिन्हें वसा लिया, उन्हें गुरु अमरदास साहब जी दे ज्ञान विच गुरु अमरदास साहब दे दर्शन कर ले। जिन्हें अपनी सुरती दियां अखां दे नाल गुरु अमरदास पातशाह दे ज्ञान नूं सुरती च वसा लिया, उन्हें गुरु अमरदास साहब जी दे दर्शन कर ले। आ है गुरु दे दर्शन, गुरु की मूरत मन में ध्यान, किवें गुरु का शब्द मंत्र मन मान। आ है गुरु की मूर्ति, गुरु का शब्द, पर गुरु का शब्द गुरु की मूर्त नजर उदों आउंदी है जदों साडे कोल सुरती दियां अखां होण। सुरती दियां अखां नाल शब्द विचों गुरु दे दर्शन कीते जांदे ने। यही एक तरीका है, गुरु की मूर्त मन में ध्यान, गुरु का शब्द मंत्र मन मान। इसी तरह जीव वह सफल है जिहड़ी गुरु अमरदास साहब नूं जपदी है, भाव जिहड़ी जबान उह सच बोलदी है, जिहड़ी जबान रब्बी सिफत करदी है। इस तरह वह हिरदा सफल है जिस हिरदे विच गुरु अमरदास पातशाह आके वस जांदे ने। हुण जिथे शरीरक गल हुंदी ते शरीरक तौर ते गुरु अमरदास पातशाह हिरदे च किवें आ जाणगे, इत्थे एक गल होर याद रखियो। कई देहधारी पखंडी गुरु कहिंदे ने जेडे डेरे डेरे चला रहे ने, डेरा डम चला रहे ने, वह कहते हैं जी सानू देहधारी गुरु की लोड़ हुंदी है, आओ तुसी सानू देहधारी गुरु बना लो। तो गुरबाणी चो बहुत सारे प्रमाण दे देंदे ने कि देखो गुरबाणी ने भी लफ्ज किया, गुरु क्या चरण हृदय उतार, ते जे गुरु के चरण फिजिकली होणगे तां ही हिरदे च वसाओगे तुसी, इस करके तुहानू देहधारी गुरु की लोड़ है। पर जे उन्हां नूं कोई सवाल किया जाए, गुरु क्या चरण हृदय उतार की गल है, हिरदे च वसाण की गल, बाहरों तुहाडे पैर ते फिजिकली आ जाणगे, पर ऐसा कहड़ा श्रद्धालु है जिहड़ा अपनी छाती नूं चीर के कट के अपने हिरदे च वसाएगा उन्हां चरणां। इत्थे उन्हां चरणां दी गल हो रही है जिहड़े हिरदे च वस जांदे ने। उह किहड़े चरण ने? उह चरण ने गुरु दा शब्द। गुरु का शब्द गुरचरण है। उह चरण किहड़े ने? हिरदय चरण, शब्द सतगुर को, नानक बंधिओ पाल। असीं अक्सर अपने मित्र नूं कह देने आ भी घरे चरण पायो, उहदा मतलब इह थोड़ी आ भी तूं ना आई कल्ले अपने पैर भेज दें। चरण पायो दा भाव कि तूं आ जाई, जिथे तूं होएगा उत्थे तेरे चरण भी होणगे, जिथे तेरे चरण होणगे उत्थे तूं होएगा। असीं निम्रता दे नाल उहनूं इह गल कहिंदे आ कि साडे लई तेरे सब तों नीवां अंग चरण भी पवित्र ने, जे उह भी आ जांदे ने ते साडे लई धन पाग, ते जिथे तेरे चरण होणगे उत्थे तूं होएगा। इदां ही किसी ने गुरु दे चरण हिरदे च पवाने ने, उहनूं गुरु हिरदे च बुलाना पएगा। जिथे गुरु आ जाएगा गुरु दे चरण आपे आ जाणगे। ते गुरु है शब्द, शब्द गुरु सुरत उंचेला, हिरदय चरण, शब्द सतगुरु को, नानक बंधिओ पाल। जिन्हें हिरदे विच गुरु अमरदास साहब जी नूं वसाणा है ते उहनूं गुरु शब्द हिरदे च वसाणा पएगा। गुरु शब्द ही गुरु अमरदास पातशाह दी मूरत है, गुरु अमरदास पातशाह जी दा चित्र है। इस करके सिख बारियां मनोकल्पित तस्वीरां दी पूजा नहीं करदा, बल्कि वह शब्द रूपी मूर्त नूं हिरदे च वसा लैंदा है। ते आ सिर उदों गुरु अमरदास पातशाह की चुक जाएगा जदों इस सिर दे अंदर गुरु दी सोच आ जाएगी। इत्थे कल्ला बाहरों सिर झुकाउण दी गल नहीं हैगी, जिहनूं गुरु नानक पातशाह ने बड़ा स्पष्ट कह दिता, अपराधी ढूंढा नहीं वै जो हंता मेरे गाए, सीस नवाया क्या थी है जरदे कुशुद्धे जाए। जे हिरदे अंदरों कुशुद्ध हैगा फिर कोई लाभ नहीं है। गल सिर चुकाउण दी नहीं, सिर दे अंदर जिहड़ी मत है उहनूं चुकाना है। सक्यथ सो सिर जालप पणे, जो सिर निवै गुरु अमर नित, जिहड़ा हमेशा ही गुरु अमरदास पातशाह की सिर चुकिया रवे, ये मत गुरु अगे चुकी रवे। सतगुरु ये मत हुण तेरे चरणां च रख दित्ती, हुण तू अपनी मत दे। इत मार्ग चले भाई जिहड़े, गुर कहे साकार कमाए जियो, त्यागै मन की मतड़ी। यह है मथा टेकना, यह है सिर चुकाना। त्यागै मन की मतड़ी, विसारे दूजा भाव जियो, इउं पावें हर दरसावड़ा, नह लगे तती वाहो जियो। भाव ओही सिर सफल है जिस सिर दे अंदर गुरु अमरदास पातशाह दी सोच आ गई, जिन्हें अपनी मन की मत गुरु अगे भेट कर दिती, ते गुरु की मत अपनी हिरदे च वसा ली, अपनी मत दे विच वसा ली। ते यही असीं अरदास करनी कि सा मत देहो दयाल प्रभु जित तुम्हें अराधा, तुम करो दया मेरे साईं, ऐसी मत दीजे मेरे ठाकुर सदा सदा तुत्ते आई। भाव हमेशा ही इह साडी मत गुरु अमरदास पातशाह अगे चुकी रहे।
पट जालप जी का हुण अगला सवैया असी सतगुरु पातशाह जी दे सिफत दे विच उचारिया होया देख रहे हैं। अगले सवैये विच ते नर दुख नह पुख ते नर निधन नोह कही है ते नर शोक न हुए ते नर से अंत न लही है ते मैंने ओ नर मैंने मनुख बहुते मनुखां दी इत्थे गल है उन्हां मनुखां नूं ते नर दुख नह पुख ना उन्हां नूं कोई दुख हुंदे हन ना उन्हां नूं कोई भुख हुंदी है ते नर निधन नोह कही है निधन मैंने निर्धन कंगाल ऐसे मनुख कंगाल भी नहीं कहे जा सकते निधन नन्ने नौकर ता नहीं आई क्योंकि इतने बहुवचनी गल चल रही है ते मैंने उन्ना मनुखां नूं कोई दुख नहीं कोई भुख नहीं उन्ना मनुखां नूं निर्धनता भी नहीं भाव कंगाल भी नहीं कही जा सकते निधन नौ कही है भाव उन्हां नूं कंगाल भी नहीं कहना चाहिए। नौ शब्द जिहड़ा है ये अव्यय हैगा वै निषेध ना वाची शब्द जिहड़ा हैगा ये बहुत सारे इलाकों में बोलिया जाता है कुछ हथ लिख जिहड़ियां प्रमाणिक बिड़ा हैगियां ने सिख कौम कोल सामियां हुई उन्हां विच इत्थे शब्द जिहड़ा वह नह आया हैगा औंकड़ दी उत्थे नहीं आई बल्कि नह लफ्ज़ आया है कुछ थावां ते नहीं भी आया हैगा पर इत्थे नौ शब्द है नौ भी होवे ते कोई फर्क नहीं पैंदा प्रिंटड बिड़ा विच भावें नौ है इहदा अर्थ जिहड़ा हैगा वह निषेधवाची ही बनेगा ना अव्यय है यह वख वख इलाकों के वख वख तरीकों के नाल निषेधवाची शब्द बोले जाते हैं ते नर निधन नौ कही है भाव वह कंगाल नहीं कहे जा सकते वह मनुख जिहड़े ने वह कंगाल नहीं कहे जा सकते ते नर शोक नौ हुए ते नर मैंने वह मनुख शोक मैंने चिंता भाव उन्होंने चिंता नहीं होंगी नौ हुए भाव उन्होंने कोई चिंता भी नहीं होंगी इतने शोक एक वचन होने करके हुए जिहड़ा वह एक वचनी क्रिया ही हुंदा है ते नर शोक नौ हुए भाव उन्हां मनुखां नूं कोई चिंता नहीं व्यापदी ते नर से अंत न लही है वह मनुख एहो जे ने से बहुते आ गए हुण क्योंकि ते नर बहुते ने अंत न लही है वह जिहड़े मनुख ने उन्हां दा अंत नहीं पाया जा सकता ऐसे अजिहे मनुख अजिहे ने कि उन्हां दा अंत भी नहीं पाया जा सकता ते नर सेव नू करें ते नर सह सह समंपै सेव मैंने मुथाजी सेवा स्त्रीलिंग शब्द होने करके ये वावे नौकुर तो बिना आया गुरबाणी जिथे भी सेव या सेवा शब्द वास्ते सेव शब्द आएगा उत्थे वावे नू किते भी औंकड़ नहीं मिलेगी क्योंकि ये स्त्रीलिंग शब्द है नौ करें नहीं करते भाव वह मनुख किसी की सेवा का इतने मतलब किसी की मुथाजी नहीं करते किसी अगे गिड़ गिणाते नहीं हैं किसी की कान नहीं कटते ते नर सेव नो करें ते नर सह सहस समंपै इत सह मैंने सैकड़े सहस मैंने हजार सैकड़े हजार समपै मैंने समर्पण करते हैं भेटा करते हैं समपै समर्पण तो यह लफ्ज बनया होया ते नर सह सहस समपै भाव सारा कुछ समर्पण कर देंगे सैकड़े हजार पदार्थ जड़े ने वह समर्पण कर देंगे ने होरां दे देंगे इतने होरां नूं देण दा भाव लोड़वंदां दी मदद करते हैं ते नर दुलीचै बहें ते नर उथाप विथप्पै दुलीचै मैंने गलीचे उपर इतने गलीचे का भाव है कि वह राज भाग माणदे हन गलीचा जिहड़ा शाही ठाठ पाठ का प्रतीक है जिवें अज दे जमाने विच रैड कारपेट जिहड़ा वह लग्जरी लाइफ का जां शाही ठाठ पाठ का प्रतीक है कि फलाना आदमी रैड कारपेट के उपर चल के आया उदां ही उस जमाने विच गलीचे जिहड़े सन दुलीचा तो एक गलीचे तो दुलीचा शब्द बने है भाव शाही ठाठ पाठ वाला दुलीचे महे महे भाव गलीचे उपर बैठते हैं राज भाग माणते हैं नर उथप बिथप्पै उथप मैंने पुट के पप्पे नूं स्यारी आ गई उथप बिथप्पै मैंने वापस टिका देना ऐसे मनुख जिहड़े ने औगुणा नूं हिरदे चों पुट के शुभ गुणा नूं अपने हिरदे च टिकाउंदे हन हुण किन्हां मनुखां दी गल कीती जा रही है वह आखरी तुकां च पट जालप दस रहे ने सुख लहें ते नर संसार में अपै पट रिप मद ते सक्यथ ते नर जालप पणै गुरु अमरदास सुप्रसन्न जेहे सुख लहें ते नर संसार में लहें
मैंने प्राप्त करते हैं सुख दे कड़ता नहीं आई, इतने बहुते सुखों की गल है, वह सारे सुख हासिल कर लेंगे। ते नर मैंने वो वाले मनुख संसार में इस दुनिया में संसार के रारे औंकड़ता नहीं आई, अगे मैं प्रपोजिशन आ गई, संबंधक मैं आ गया, सुख लहै ते नर संसार में अपै दा पट मैंने वस्त्र पाव निरपैता दा वस्त्र ओढ़ी रखते हैं। रिप मत ते रिप मद मैंने काम आदक जिहड़े वैरी आदक ने उन्हां दे विचकार सक्यथ ते नर जल पणे ते नर मैंने वह मनुख सक्यथ ने सफल हन, क्योंकि नर बोते ने इस करके सक्यथ भी बहुवचने रूप च आ गया। सक्यथ ते नर जल पणे गुरु अमरदास सुप्रसन्न जय। हुण किन्हां दी गल हो रही, किहड़े मनुख जिहड़े ने उन्हां नूं दुख नहीं है, भुख नहीं है, उन्हां नूं गरीबी नहीं है, चिंता नहीं है, वह किहड़े मनुख ने जिन्हां दा अंत नहीं पाया जा सकता, वह किहड़े मनुख ने जिहड़े किसी की मुताजी नहीं करते, लोड़वंदां की सेवा करते हैं, राज पाग माणदे ने, औगुण कढ़ के शुभ गुणां नूं टिकांदे ने, वह किहड़े मनुख ने जिहड़े कामादिक वैरियां विच निरपैता दा वस्त्र पहने रखते हैं, वह उन्हां मनुखां की गल चल रही है। सक्यथ ते नर जालप पणे गुरु अमरदास सुप्रसन्न जय। जिन्हां मनुखां दे उपर गुरु अमरदास पातशाह जी प्रसन्न हन वह मनुख सफल ने। इत्थे उन्हां मनुखां दा जिक्र चल रहा है, वह मनुख सफल हन जिहड़े मनुख जिहड़े ने गुरु अमरदास पातशाह दी प्रसन्नता विच आ जांदे ने, भाव जिन्हां उपर गुरु अमरदास पातशाह प्रसन्न हो जांदे ने। इस तों अगला सवैया, तैं पढ़िओ इक मन धरियो इक कर इक पछाणियो, नैण बैण मुह इक इक दोठाए ना जाणियो। तैं पढ़ियो इक, इत्थे तैं संबोधन रूप च आ गया गुरु अमरदास पातशाह वास्ते, हे गुरु अमरदास पातशाह जी तुसीं पढ़ियो इक, एक नूं ही पढ़िया है। इत्थे इक दे कक्के नूं औंकड़ इक वचन पुल्लिंग रूप च इहदे अर्थ होणगे। ते एक अकाल पुरख, तुसीं एक प्रभु नूं पढ़िया है, मन धरियो एक, मन दे नने नूं सियारी आ गई, मन विच भी तुसीं एक प्रभु नूं ही धरिया है। कर एक पछाणियो, कर एक मैंने एक करके पछाणिया है, भाव तुसीं एक अकाल पुरख नूं पढ़िया है, मन विच एक अकाल पुरख नूं ही सिमरिया है, ते यही पछाणिया, यही निश्चय कीता है कि अकाल आप है, उहदे तों बिना दूजा है ही कोई नहीं, वो एक ही ते है। यही कारण गुरमत विच गुरबाणी विच आत्म राम का जिक्र मिलता है, भाव जिन्हिया आत्मावां ने सारे राम ही ने। अज तक कंसैप्ट यह सी कि आत्मा वक्री है, परमात्मा वक्रा है, कि परमात्मा वड्डी एक वक्री आत्मा है, परम आत्मा ते असी सारे आत्मावां हाँ। सनातन का यह कंसैप्ट है आत्मा ते परमात्मा का, जिहदे विच कहा जांदा कि आत्मा ने जे माड़े काम किए होणगे ते जूना च पटकेगी या नरक च सड़ेगी, जे चंगे काम किए होणगे ते स्वर्ग जाएगी, जे मुक्ति उहनूं मिल जाए फिर वह परम आत्मा च अपेद हो जाएगी। ज्यौंदे जी रब नहीं मिलिया जा सकता, ज्यौंदे जी रब दे दर्शन नहीं हो सकते, ज्यौंदे जी मुक्ति नहीं मिल सकती, ज्यौंदे जी स्वर्ग नहीं मिल सकता। यह सनातनवाद का कंसैप्ट है। सतगुरु पातशाह जी ने कंसैप्ट दे दिता एक ओहंकार का। इस कंसैप्ट ने की किया, आम मनुख नूं रब दे बिल्कुल नेड़े कर दिता, इन्ना नेड़े कर दिता कि तेरे अंदर ही तो है, तेरे तो बाहर तो है ही नहीं। वह कंसैप्ट सी एक ओहंकार, वह एक भी है ते कारवां ने सारियां विच उही है। इत्थे परमात्मा वक्खरा नहीं है आत्मावां तों, बल्कि आत्म राम कह के संबोधन कर दिता, हर आत्म राम पसारिया स्वामी, सर्व रिया पर पूरे, हर आत्मा विच ही राम रमिया होया है, हर थां ते उह पूर रिहा है, अंतर बाहर हर प्रभ एको, मिन हर जन मंगल गाए, सारे में ओही है। ब्रह्म दिसै ब्रह्म सुनिए, एक एक वखाणी है, वो एक ही देख रहा है, एक ही सुन रहा है, एक ही सारे में छरबिया होया है, सद सुनदा सद वेखदा ओही है, देखन सुनन सुनावनो मन में दृढ़ी है साच, ओही वेखन वाला है, ओही सुनन वाला है, ओही बोल के सुनान वाला है। ब्रह्म दिसै ब्रह्म सुनिए, एक एक वखाणी है, आत्म पसारा करने हारा प्रभ बिना नहीं जानी है, जिन्ना आत्म का पसारा प्रभु तो बिना नहीं है, प्रभु ही है। जिन्हों गुरु रामदास पातशाह ने कहा
कि तू घट घट अंतर सर्व निरंतर जी हा एको पुरख समाणा, तू सारिया च रविया होया है। ते जो मैं देखदा दुनिया नू एक दाते एक भिखारी जी सब तेरे चोज विडाणा, कि मालका कई तू दाते बना दते कईयां नू तू भिखारी बना दता है, बड़े तेरे अद्भुत चोज ने कौतक ने। नहीं हुण मैनू अगली गल समझ आ गई, तू आपे दाता आपे भुगता जी, हाँ तुझ बिन अवर ना जाना। तू ही दाता है, दातियां च तू ही बैठा है, भोगण वाला भी तू, भोगियां विच भी तू बैठा है। तू आपे दाता आपे भुगता जी, हाँ तुझ बिन अवर ना जाना, मैं तेरे तो बिना किसी होर नू जानना ही नहीं आ। इन्ना नेड़े कर दिता आत्मा परमात्मा के कंसैप्ट नू खत्म करके, एक ओंकार का कंसैप्ट दुनिया नू दे दिता कि वह एक ही सारे विच है, उहदे तो बिना कौन है। असीं सारे कनैक्टड हैगे हाँ, कहो कबीर ये राम की अंश, असीं उहदा हिस्सा हैगे हाँ। उस अकाल पुरख का असीं एक छोटा जिहा हिस्सा वा, मानो जिवें समुंदर की एक पानी की बूंद, ते सारियां बूंदा मिला के ही सागर है। यही बचन सतगुरु पातशाह जी की सिफत विच पट जालप जी ने कहे, कर एक पछाणियो। तुसीं सारियां विच निश्चा करके एक नूं ही पछाण लिया भी रब आप ही आप है, उहदे तों बिना कौन है, उही ते है। ते जे उही है फिर दुनिया ते ना मेरा कोई दुश्मन है ना मित्र है, ना कोई अपने ना बेगाना है, फिर ते उही है। फिर किहदे नाल मैं दुश्मनी करा, जिहदे नाल दुश्मनी करांगा मैं अपने आपे नाल करांगा जां रब नाल करांगा। ते इस तरह होएगा, मैं किसी की जेब कटांगा मैं अपने आपे की जेब, ना मतलब मैं उहदे शरीर नूं गाल नहीं कढ रहा, मैं उहनूं कढ रहा उस आत्मा नूं। ते जे उहदी आत्मा ते मेरी आत्मा एक है, मैं अपनी आत्मा नूं आप ही गल कर रहा हां, फिर अपने आपे दा नुकसान कर रहा। मानो जिवें भोजन करदे हां दंदा ने मेरी जीभ टुक दित्ती, मैनूं दर्द होई पीड़ होई, हुण मैं कहां दंदा ने जीभ टुक दित्ती, हुण दंदा नूं मैं सजा देवां, थोड़ी लै के मैं दंदा नूं तोड़ना शुरू कर दिया तां वी ते दुख मैनूं ही होएगा। हाँ दोनों ही मेरा रूप ने, भावें कोमल जीभ है भावें सख्त दंद ने, दोनों ही लाभदायक भी ने मेरे लिए, मेरे लिए फायदेमंद भी ने, ते दोनों मेरा हिस्सा भी ने। इस तरह इस दुनिया दे विच कुछ कोमल ने कुछ कठोर ने, जिन्हां नूं मैं अपने बेगाने समझदा वां। एक दा रूप कर एक पछाणियो, हे गुरु अमरदास साहब तुसी इह निश्चा कर लिया पछाण लिया भी एक आप प्रभु ही है। नैण बैण मूह एक एक दोनों ठाहे ना जाणियो, नैण राणे नूं सियारी आ गई अख विच, बैण बचना दे विच, मूह हाहे नूं सियारी आ गई मूह विच, एक एक केवल एक अकाल पुरख, केवल एक अकाल पुरख, एक एक भाव हे गुरु अमरदास पातशाह तुसी एक प्रभु नूं जदों पछाणिया तुहाडी दृष्टि विच भी एक ही है, तुहाडे बचना विच भी एक है, तुहाडे मूह विच भी केवल एक ही एक अकाल पुरख है, एक तो बिना कोई भी नहीं है। दू ठाए ना जा ठाए ना जाणियो, दू मैंने दूजापन द्वैत, द्वैत भाव जिथे दुविधा आ जाती है, जिथे वितकरा आ जाता है, जिथे मेर तेर आ जाती है, द्वैत कहते हैं। दू इत एक वचन पलिंग रूप च आ गया द्वैत के रूप च, दूजापन। दू ठाए ना जाने भाव अपने हिरदे विच द्वैत नूं जाणिया ही नहीं कि दूजा भी कोई है, अपने दिल चो कढ ही दिता भी दूजा तो है ही कोई नहीं है, एक ही तो है, सब गोबिंद है, सब गोबिंद है, गोबिंद बिन नहीं कोई, गोबिंद तो बिना कोई है ही नहीं है। सुपन एक प्रतख एक, एक समय लीनो तीस एक अर पंज सिद्ध पैंतीस ना खीणो। सुपन एक, सुपन दे नन्हे नूं सियारी आ गई, सुपने विच एक प्रतख एक, प्रतख दे खखे नूं सियारी आ गई, प्रतख तौर ते भी एक, एक स्नेह लीणो, नह संबंध की आ गया इस करके इक्कस ते सस्से नूं औंकड़ नहीं आई, लीणो एक स्नेह लीणो भाव तुसीं जागदिआं भी एक नूं सिमरदे हो, एक विच लीन रहिंदे हो, सुत्यां भी तुसीं एक विच लीन रहिंदे हो, भाव तुहाडे सुपने भी एक दे ने। याद रखियो सुपने भी उहनूं ही एक दे आणगे जिहने जागदिआं इक नाल सांझ पाई है, जिन्हें जागदे एक नाल सांझ पई, सुत्यां भी उह रब नूं कदी प्राप्त कर ही नहीं सकदा। और जिन्हें पदार्थ नूं सच समझिआ ना उह रब नूं कदी मिल ही नहीं सकदा। शाहन सत करै जी अपने, शाहन दे उत्थे नन्ने नूं सियारी है,
पावशाणी माया, जिन्हें माया नूं सच करके समझे ना अपनी दिल विच, जिंद विच, अपनी जीव विच कि माया ही सच है दुनिया ते। शाहन सत करै जी अपने, सुर मैया को मिले ना सुपने। उन्हूं सुपने च भी रब नहीं मिल सकदा। क्यों? सुपने च तेनू रब मिलेगा ना, जिन्हें जागदिया रब नूं चेते किया होगा, जिन्हें सारी जिंदगी माया नूं चेते किया, उन्हूं सुपने भी ते माया दे आउणगे, क्योंकि सुपने साडी इच्छावां दी तर्जमानी करदे ने। जो साड़ियां इच्छावां हुंदियां ने उही सुपना बन के साडे सामने आ जांदे। तां ही भगत कबीर जी ने एक बड़ा प्यारा लफ्ज कहा कि जिहड़ा सुपने विच बुड़ा के राम कह लवे ना, घट्टो घट्ट झूठा नहीं है। उन्हें सारा दिन जागदिया राम किया होएगा, तां ही सुपने च बुड़ा रहे ना। ऐसे मनुख दे चरणां च मैं अपने चमड़ी दा जोड़ा बना के पा दिया। कबीर सुपने हूं बुड़ाए के जे मुख निकसे राम, ताके पग की पानी मेरे तन को चाम। याद रखियो, जागद्या दे ख्याल, जागद्या दे विचार झूठे हो सकते ने, सुपने कदी झूठे नहीं होंगे। सुपना कदी झूठ नहीं है। मनुख की जिंदगी की कहानी दो तरह की होंगी है, दो कहानियां होंगे हर मनुख की जिंदगी दी। एक वह कहानी होंगी जी दुनिया को दसी जाती है, एक वह कहानी होंगी जिंदगी की जी लुका के रखी जाती है। दसी जाने वाली कहानी झूठी हो सकती है, पर लुका के रखने वाली कहानी झूठ नहीं होंगी, वह सुपने के रूप में आ जाती है। यही कारण जिहड़े साइकेट्रिस्ट ने जां साइकोलॉजिस्ट ने जां साइकेट्रिस्ट जदों किसी पेशेंट का इलाज करते ने, उन्होंने यह नहीं कहते भी तू किहड़े माड़े काम किए ने, इन्ना तू स्ट्रैस दे विच है, इन्नी टेंशन है तेरी जिंदगी च, इन्ना तू डरिया होया। क्यों? क्योंकि बंदे ने अपने औगुण दसने नहीं, कहानी दसनी नहीं मैं की कुछ किया है। फिर साइकेट्रिस्ट यह कहते हैं कि तू अपना सुपना सुना, तेनों सुपने किदां दे आउंदे ने। बंदा हुब हुब के बड़े चाह नाल सुपने सुनांदा है। सुपने की सुनांदा है? अपना अंदरला सारा खोल के भेत सामने रख दिंदा है। ते सियाने साइकेट्रिस्ट जिहड़े ने उह सुपना देख के दस दिंदे ने इहने किहड़े गलत काम कीते ने जिहदा इहदा मन हुण दुख भोग रहा है। सुभावक सुपना उहनूं ही आएगा रब दा, प्रभु दा, जिहने सारा दिन प्रभु नूं याद कीता होएगा। इस करके यह गुरु अमरदास पातशाह सुपन एक प्रतख एक, जागद्या भी तुसी एक नूं सिमरदे हो, सुत्या सुपने भी तुहानूं एक देने, भावें सुपने विच भी तुसी एक नाल ही जुड़े हो। क्यों? क्योंकि एक समय लीनो, तुसी एक विच लीन रहिंदे हो, एक मिकता हो गई तुहाडी। हुण तुहाडा जागना सोना एक समान हो गया। क्या सवना क्या जागना, गुरमुख ते प्रवान, जिन्हां सास ग्रास ना विसरे ते पूरे पुरख प्रधान। हुण तुहाडे लई इह नहीं कि फलाना सुत्या उठदा नहीं, तुसीं ते सुत्तियां भी रब नाल जुड़े हुए हो, तुहाडा ते सौणा भी प्रवान हो गया। 31 1 5 35 ना खीणो 31 1 इत्थे एक दे फिर कके नूं औंकड़ हैगी। 30 दिनां दे विच, भाव महीने साल सदियां युगां विच, जिहड़े समय जिन्ना भी समय हैगा 30 दिनां दे विच, पंज चजे नूं सियारी आ गई। इह जदों गिणती वाचक शब्द आंदा है पंज, अक्सर सियारी नाल ही आउंदा है। पंज मैंने पंजां तत्तां दे समूह विच, सिद्ध सिद्ध मैंने प्रगट, जारा तौर ते प्रभु, जारा तौर ते जिहड़ा हरी जिहड़ा प्रभु है। 35 ना खीणो, 35 मैंने 35 अक्खरां विच भी, ना खीणो जिहड़ा नाश नहीं हुंदा, जिहड़ा नाश नहीं हुंदा। 31 1 5 सिद्ध 35 ना खीणो भाव उस एक प्रभु नाल जुड़े हो जिहड़ा प्रभु 30 दिनां दे विच भी इको ही है। भावें महीने लंघ जाण, साल लग जाण, सदियां युग लग जाण, 30 दिनां विच। इत्थे 30 दिन जिहड़े देसी महीने दी तरीक दे दस्से गए ने, क्योंकि अंग्रेजी महीने दी तरीक दे विच किते 31 वी दिन आ जांदे ने, किते 29 वी आ जांदे ने, किते 28 वी आ जांदे ने, पर देसी महीने च 15 ही आउंदे ने। 15 वधी दे, 15 सुधी दे, उत्ते उह 30 गिणे गए ने। चंद्रमा पक्ष दे दिन जिथे एकम दूज तों लै के एकादशी, द्वादशी, त्रयोदशी, चौदशी, अगों मस्या जां पुन्या, इह 15 ते 15 30 ਭਾਵ ਭਾਵੇਂ ਚੰਦਰਮਾ ਦੇ ਵਧੀ ਦੇ 15 ਦਿਨ ਹੋਣ, ਭਾਵੇਂ ਚੰਦਰਮਾ ਦੀ ਤਰੀਕ ਦੇ ਸੁਦੀ ਦੇ 15 ਦਿਨ ਹੋਣ, 30 ਦਿਨ ਇਹਨੇ ਆਉਣਾ ਹੀ ਆਉਣਾ ਹੈ ਹਰ ਮਹੀਨੇ ਸਾਲ ਸਦੀਆਂ ਯੁਗਾਂ ਵਿੱਚ। ਇਹਨਾਂ 30 ਦਿਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਪ੍ਰਭੂ ਇੱਕੋ ਜਿਹਾ ਹੀ ਹੈ। ਪੰਜਾਂ ਤੱਤਾਂ ਦੇ ਸਮੂਹ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਅਕਾਲ ਪੁਰਖ ਹੈ ਉਹ ਅਵਿਨਾਸ਼ੀ ਹੈ। 35 ਅੱਖਰਾਂ ਵਿੱਚ, ਭਾਵੇਂ ਸਾਰੀ ਹੀ ਬਾਣੀ 'ਚ ਜੋ ਇਹਨਾਂ ਅੱਖਰਾਂ ਦੁਆਰਾ ਲਿਖਤ ਵਿਚਾਈ ਮੌਜੂਦ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਅੱਖਰਾਂ ਵਿੱਚ ਵੀ ਉਹ ਰੱਬ ਹੀ ਇੱਕ ਅੱਖਰ प्रधान है। वह खीणों नाश नहीं हुंदा, हो कदी खत्म नहीं हुंदा, अवनाशी है। अखर नाश हो जाते हैं, ये अखर खिर जाएंगे, वह अखरे ने मैं ना है। रब अखर एक ऐसा है जो इन्हां विच नहीं है। खर लवस क्षय तो बने संस्कृत लवस, क्षय मैंने नाश होने वाला,
ਅੱਗੇ ਐੜਾ ਲੱਗ ਗਿਆ ਅਕਸ਼ੈ ਜਿਹੜਾ ਨਾਸ਼ ਨਾ ਹੋਵੇ। ਇੱਥੋਂ ਅੱਖਰ ਲਫ਼ਜ਼ ਬਣਿਆ ਸੀ, ਪਰ ਇਹ ਅੱਖਰ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਇਹ ਖਿਰ ਜਾਣਗੇ, ਨਾਸ਼ ਹੋ ਜਾਣਗੇ। ਇੱਕ ਰੱਬ ਐਸਾ ਅੱਖਰ ਜਿਹੜਾ ਕਦੀ ਮਰਦਾ ਨਹੀਂ, 35 ਨਾ ਖੀਣੋ, 35 ਅੱਖਰਾਂ ਵਿੱਚ ਵੀ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਕਦੀ ਨਾਸ਼ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ। ਇੱਕੋ ਜੇ ਲੱਖ ਲੱਖੋਂ ਅਲੱਖ ਹੈ, ਇੱਕ ਇੱਕ ਕਰ ਵਰਨਿਓ, ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਜਾਲਕ ਬਣੇ, ਤੂੰ ਇੱਕ ਲੋੜੈ ਇੱਕ ਮੰਨਿਓ। ਇੱਕੋ, ਇੱਥੇ ਇੱਕੋ ਮੈਨੇ ਇੱਕ ਤੋਂ, ਜੇ ਲੱਖ ਲੱਖਾਂ ਜੀਵ, ਲੱਖੋਂ ਅਲੱਖ ਹੈ, ਲੱਖਾਂ ਜੀਵਾਂ ਤੋਂ ਅਲੱਖ ਜਿਹੜਾ ਨਜ਼ਰ ਨਾ ਆ ਸਕੇ, ਇੱਕ ਇੱਕ ਕਰ ਵਰਨਿਓ, ਭਾਵ ਜਿਸ ਇੱਕ ਹਰੀ ਤੋਂ ਲੱਖਾਂ ਜੀਵ ਬਣੇ ਨੇ, ਇਹਨਾਂ ਲੱਖਾਂ ਜੀਵਾਂ ਦੀ ਸਮਝ ਤੋਂ ਪਰੇ ਹੈ, ਉਹਨੂੰ ਇੱਕ ਹੇ ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀਓ, ਤੂੰ ਇੱਕ ਅਦੁੱਤੀ ਕਰਕੇ ਵਰਣਨ ਕੀਤਾ ਹੈ, ਭਾਵ ਇੱਕ ਇੱਕ ਕਰਕੇ ਵਰਣਿਓ ਮੈਨੇ ਵਰਣਿਆ ਹੈ, ਜਿਹੜਾ ਜੀਵਾਂ ਦੀ ਸਮਝ ਤੋਂ ਵੀ ਪਰੇ ਆ, ਅਲੱਖ ਹੈ, ਉਸ ਅਕਾਲ ਪੁਰਖ ਨੂੰ ਵਰਣਨ ਕੀਤਾ ਹੈ ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ। ਇੱਥੇ ਅਮਰਦਾਸ ਦੇ ਸੱਸੇ ਨੂੰ ਕੁੜਤਾ ਨਹੀਂ ਆਈ, ਸੁਬੋਧਨ ਆ ਗਿਆ ਹੇ। ਅੱਗੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਵਿਸ਼ੇਸ਼ਣ ਗੁਰ ਵੀ ਔਂਕੜ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਆ ਗਿਆ, ਹੇ ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਸਾਹਿਬ ਜੀਓ, ਜਾਲਪ ਬਣੇ, ਪੱਟ ਜਾਲਪ ਆਖਦਾ ਹੈ, ਤੂੰ ਇੱਕ ਲੋੜੈ ਇੱਕ ਮੰਨਿਓ, ਭਾਵ ਹੇ ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਪਾਤਸ਼ਾਹ, ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਅਕਾਲ ਪੁਰਖ ਨੂੰ ਹੀ ਮੰਗਦੇ ਹੋ ਤੇ ਇੱਕ ਅਕਾਲ ਪੁਰਖ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਮੰਨਦੇ ਹੋ। ਸਤਿਗੁਰੂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਕਿਰਪਾ ਕਰਨ, ਅਸੀਂ ਵੀ ਉਸ ਇੱਕ ਅਕਾਲ ਪੁਰਖ ਦੇ ਨਾਲ ਸਾਂਝ ਪਾ ਕੇ, ਇੱਕ ਪ੍ਰਭੂ ਦੀ ਸਿਫਤ ਸਲਾਹ ਕਰਕੇ, ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਦੇ ਪਾਏ ਹੋਏ ਪੂਰਨਿਆਂ ਤੇ ਚੱਲ ਸਕੀਏ। ਹੋਈਆਂ ਭੁੱਲਾਂ ਖਿਮਾਂ ਅੱਜ ਇਹਨਾਂ ਹੀ ਸਮਾਂ, ਤੇ ਅਗਲੇ ਸ਼ੁੱਕਰਵਾਰ ਮੈਂ ਹਾਜ਼ਰੀ ਭਰਾਂਗਾ। ਉਸ ਤੋਂ ਅਗਲੇ ਮੈਂ ਬੇਨਤੀ ਕਰਾਂਗਾ, ਜੇ ਹੋ ਸਕੇ ਤੇ ਦਿਨ ਮੰਗਲਵਾਰ ਦਾ ਜਾਂ ਵੀਰਵਾਰ ਦਾ ਮੇਰੇ ਲਈ ਕਰ ਲਿਆ ਜਾਵੇ, ਉਹ ਮੇਰੇ ਲਈ ਆਸਾਨ ਰਹੇਗਾ। ਤੇ ਅਗਲੇ ਸ਼ੁੱਕਰਵਾਰ ਮੈਂ ਹਾਜ਼ਰੀ ਭਰਾਂਗਾ। ਅੱਗੋਂ ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਆਪ ਜੀ ਨੂੰ ਦਿਨ ਠੀਕ ਲੱਗੇਗਾ, ਮੰਗਲਵਾਰ ਜਾਂ ਵੀਰਵਾਰ, ਮੈਂ ਉਦੋਂ ਹਾਜ਼ਰੀ ਭਰ ਸਕਦਾ ਹਾਂ। ਤੇ ਕਿਉਂ ਜਾਂ ਫਿਰ ਸ਼ੁੱਕਰਵਾਰ ਦਾ ਸਮਾਂ ਜੇ ਨਹੀਂ ਗੱਲ ਬਣੇਗੀ, ਫਿਰ ਸ਼ੁੱਕਰਵਾਰ ਮੈਂ ਹਾਜ਼ਰੀ ਭਰ ਹੀ ਲਵਾਂਗਾ, ਫਿਰ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ। ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਹੋਵੇ ਜੇ ਮੈਨੂੰ ਮੰਗਲਵਾਰ ਜਾਂ ਵੀਰਵਾਰ ਦਾ ਦਿਨ ਮਿਲ ਜਾਏ। ਆਪ ਜੀ ਦਾ ਤਹਿ ਦਿਲੋਂ ਧੰਨਵਾਦ ਜੀ। ਅੱਜ ਇੰਨਾ ਕੁ ਸਮਾਂ ਹੀ ਵਿਚਾਰ ਕਰਨ ਦਾ ਹੁਕਮ ਹੋਇਆ ਸੀ ਦਾਸ ਨੂੰ, ਮੇਰੇ ਵੱਲੋਂ ਫਤਿਹ ਜੀ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ।